পর্যন্ত পেতে পারবে। তাই জন্য ব্রহ্মা শেষে ওই পর্বত ওই জন্মগ্রহণ করছেন বর্ষনাতে, শিব পর্যন্ত পেতে পারবি। তাই জন্য শিব ঠাকুর তিনি গোপীশ্বর মহাদেব রূপে তিনি এসেছে, সেই তার দর্শন করার জন্য নারদ পর্যন্ত, হ্যাঁ, এবং উদ্ধব পর্যন্ত সেই ব্রজের মধ্যে তিনি ঘাস হয়ে জন্ম নিতে চেয়েছেন। আমি যাতে ব্রজের মধ্যে ঘাস হতে পারি, গুল্মলতা রূপে যাতে জন্মগ্রহণ করতে পারি। উদ্ধবের মধ্যে ব্যক্তি বলে রাধা রানীর চরণটি এত দুর্লভ, কখনো কখনো গোবিন্দের জন্য দুর্লভ হয়ে যায়। ব্রহ্মা শিব নারদ ওদের জন্য দুর্লভ আছে। তিনি বলছেন কখনো কখনো রাধা রানীর জন্যও, রাধা রানীর চরণ না, কখনো কখনো কৃষ্ণের জন্যও দুর্লভ হয়ে যায়। এই জন্য কখনো কখনো রাধা রানী মান করবে বলে আজকে আমি কোনো কালো লোককে দেখতে চাই না, বুঝতে পারছেন তো? এই জন্য কোনো কালো লোককে দেখতে চাই না, এই যে চুলটা কালো আছে না, ওই ফুল দিয়ে তাকে ভাজিয়ে দাও, ওই ভুরুটা যে কালো আছে চন্দন দিয়ে সাদা করে দাও। এই জন্য কালো লোককে আমি দেখতে চাই না। এই জন্য যদি কৃষ্ণ কখনো আসে রাধা রানীর সঙ্গে মিলতে, সখীরা তাকে বের করে দিয়ে পারবে। এই জন্য কখনো কখনো কৃষ্ণের জন্যেও সেই রাধা রানীর চরণ দুর্লভ। এখন রঘুনাথ দাস গোস্বামী তিনি এখানে শিক্ষা দিচ্ছেন, যদি সেই রাধা রানীর চরণকে পেতে হয় কিছু সাধন তো করতে হবে না, শুধু রাধে রাধে বললে তো হবে না, হ্যাঁ, শুধু তো রাধে রাধে বললে হবে না, তার জন্য কিছু সাধন ভজনের দরকার আছে। এই জন্য তিনি রঘুনাথ দাস গোস্বামী এখানে তুমি সেই বস্তুকে কী করে পেতে পারবে, এনার জীবন চরিত্র যদি কেউ একবার পড়ে তাহলে আপনারা বুঝতে পারবেন তিনি কীভাবে সাধন ভজন করছেন, তিনি কীভাবে সংসারকে ত্যাগ দিয়েছেন। বলে তিনি সাধারণ ঘর লোকের ছেলে ছিলেন না, হ্যাঁ, এই জন্য ওনার যে পিতা ছিল, হ্যাঁ, তিনি বলছেন ইন্দ্রতুল্য ঐশ্বর্য, যার বাড়িতে কত টাকা পয়সা বলে ইন্দ্রের মতো যার বাড়িতে ঐশ্বর্য, বলে স্ত্রী তার দেখতে কিরকম, বলে স্ত্রীকে দেখতে অপ শরীরের মতো, স্ত্রীকে দেখতে অপ শরীরের মতো, তার স্ত্রী দুই ভাই, শুধু এক ভাইয়ের একটি ছেলে আছে, হ্যাঁ, একটি ছেলের একটি ভাই আর একটি সন্তান, দুই ভাইয়ের একটি ছেলে শ্রী রঘুনাথ দাস গোস্বামী। এখানে শিক্ষা দিচ্ছেন যদ্যপি তিনি কৃষ্ণলীলাতে তিনি হলেন রাধা রানীর একটি সহচরী, রাধা রানীর তিনি সহচরী, তিনি রাধা রানীর, হ্যাঁ, এই জন্য তিনি হলেন রতি মঞ্জরী রাধা রানী, কিন্তু হলেও তিনি আমাদের মতো সাধকদেরকে তিনি শিক্ষা দিয়েছেন। অতএব তুমি যদি সেই রাধা গোবিন্দের চরণে পেতে চাও কী করে তাকে সাধন ভজন করতে হবে, আপনার মায়েরা ওই বাড়িতে দেখেন না, টিভি টিভি দেখেন তো, অমিতাভ বচ্চন, শাহরুখ খান, ঐশ্বর্যা রায়, হেমা মালিক এসব দেখেন তো, সব কি দেখেন না, সব একটু একটু হিন্দি সব দেখা, এই জন্য এই জন্য আমি একটু মাঝে মাঝে না একটু হিন্দিও বলবো, এখানে কিছু হিন্দি ভাষীরা আছে ওরা শুধু মুখে দিয়ে তাকিয়ে আছে, বলে বাবা কি বলছে, হ্যাঁ, আমাদের ভাষা তো বলছে না, কোথা থেকে বাঙালি মায়ের আসছে ওদের বাংলায় বলছে, আমার এতদিন থেকে আছি আমাদের জন্য কিছু বলছে না, বুঝতে পারছেন, একটু বাংলা একটু হিন্দি বলো, বুঝতে পারছেন, হ্যাঁ ঠিক আছে, আর আপনার বাঙালি মায়েরা সব পণ্ডিতে আছে, হরে কৃষ্ণ, হ্যাঁ হরে কৃষ্ণ, শ্রী শ্রী রঘুনাথ দাস গোস্বামী ও যদ্যপি ও ভগবান কি নিত্য সিদ্ধ পরিকর হে, লেকিন ও হম লোক শিক্ষা দেতে হে, আগর ভক্তি পানা চাহতে হো ये भक्ति को कैसे तुम पा सकते हो, इसलिए जिसने बताए भक्ति स्तु भगवत भक्त संगे न परिजाय, भक्ति कैसे मिलेगा, बोले जब तक भक्तों का संग नहीं करे तब तक भक्ति मिल नहीं सकती, इसलिए पहले इनका जीवन में किसकी संग मिला, बोले श्री हरिदास ठाकुर जी का संग, इनको हरिदास ठाकुर जी के संग मिला है, यदि इनकी संग से ही इनके हृदय में भगवत भक्ति जागृत हुई। शिक्षा देते हैं अगर भक्ति जगत में प्रवेश करना चाहते हैं
कहते प्रथम भक्ति संतन करी संगा, मैंने पहला भक्ति किया बोले संतों का संग है। भगवान राम सवरी को शिक्षा देते हैं, अगर भक्ति पाना चाहते हो पहले सबसे क्या करना पड़ेगा, प्रथम भक्ति संतन करी संगा, पहले भक्तों का संग करना पड़ेगा। और द्वितीय भक्ति बोले तत्कथा प्रसंगा, दूसरी जो भक्ति है फिर वैष्णव का संग से फिर भगवत कथा सुनना पड़ेगा। और तृतीय भक्ति गुरु करण, और चतुर्थ जो भक्ति है दृढ़ पूर्वक गुरु जी की सेवा है, सेवा और भक्ति में दृढ़ विश्वास, भक्ति में दृढ़ विश्वास होनी चाहिए। और भक्ति में अगर दृढ़ विश्वास नहीं होगा भक्ति नहीं कर सकते। इसलिए श्री रघुनाथ दास गोस्वामी ये नित्य सिद्ध परिकर होने पर भी ये साधुओं के लिए शिक्षा देते हैं, पहले भक्तों का संग करनी चाहिए। और भक्तों का संग में हरि कथा सुनो, भक्तों के संग में हरि कथा सुनो, हरि कथा सुनते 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 धीरे धीरे भगवान की प्रति प्रेम बढ़ेगा। इसलिए इनके संग करते करते उनकी हृदय में भगवत भक्ति, महाप्रभु की चरण का प्रति जो उत्कंठा, इनके हृदय में महाप्रभु का चरण का प्रति उत्कंठा जागृत हुई। जब जागृत हुई अभी श्री रघुनाथ दास गोस्वामी घर छोड़ करके श्रीमन महाप्रभु का चरण में जाना चाहते हैं। घर छोड़ करके पहले बताया ना, हम सोचते हैं अरे जिनको खाना पीना नहीं मिलता, घर में पैसा कमाने का कोई उपाय नहीं, वही सब तिलक कट्टी लगा करके वृंदावन में हरि हरि करते हैं, भगवान की भजन करते हैं। लेकिन इनके घर में कितने ऐश्वर्य है, बोले इंद्र के बराबर इनके घर में ऐश्वर्य है। पत्नी अप्सर जैसे सुंदरी पत्नी है, इसका मतलब है, इसलिए हम सवेरे श्रवण कर रहे थे श्री श्री बिल्लो मंगल कहते हैं, अगर राधा कृष्ण प्रेम का अगर एक बूंद कोई आस्वादन कर ले, ये जगत का जितने सुख है उसको सामने फीकी पड़ जाती है। अगर सचमुच से अगर कोई राधा कृष्ण गोविंद का प्रेम का आस्वादन कर ले, जगत का सारे जो सुख है ना उसको सामने फीकी पड़ जाती है। लेकिन अभी प्रश्न है, फिर हम कभी कभी मंदिर में आए, 8 साल रह गए, 10 साल रह गए, फिर 20 साल रह गए, फिर शादी करने के लिए भागते हैं, फिर मन में इच्छा होता है हम शादी कर ले, बोले इसका मतलब क्या है, बोले इसका मतलब तुमने भजन नहीं किया है, तुमने भक्ति नहीं किया है। अगर सचमुच से कोई भक्ति करता तो हैं, जब भक्ति करता तो भक्ति कभी घटती नहीं, भक्ति बढ़ती है। इसलिए मीरा कहती हैं, दीन दीन बढ़त सवायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। भक्ति कभी घटती नहीं, भक्ति बढ़ती है, घटती नहीं कभी भक्ति है, अगर सचमुच से हृदय से भजन करो। इसलिए मेरे गुरु जी कहते थे, अगर सचमुच से कोई हृदय से भक्ति करे, बैठ करके हृदय से पुकार पुकार करके हरिनाम करे, हृदय से भगवान को पुकारे, सच दिन से ना सचमुच से आंखों से आंसुओं को झरी बहाते हुए हरिनाम कैसे करनी चाहिए, ऐसे नहीं केवल प्रभुपाद प्रभुपाद एक कथा सुनाते हैं, ध्यान देकर सुना, प्रभुपाद एक कथा सुनाते हैं, गोपाल सिंघर बेगार खाटा, ये प्रभुपाद की कथा है, ये उपदेश उपाख्यानी ग्रंथों को ही पढ़ो, बहुत अच्छी ग्रंथ है। कहते गोपाल सिंघर बेगार खाटा, मतलब है कोई एक राजा था जिसका नाम था गोपाल सिंह, उसने अपना देश में बोले देखो मेरे देश में वही रह सकते हैं जो रोजाना सोलमाला उसको करना पड़ेगा, सोलमाला उसको करना पड़ेगा, वही व्यक्ति ही मेरे देश में रह सकते, नहीं तो मेरे देश में कोई नहीं रह सकते, सोलमाला करना पड़ेगा। अभी जो सज्जन व्यक्ति बड़े खुश हो गए, अरे वाह राजा तो बड़े सुंदर राजा, कहते भैया सोलमाला हरिनाम करो, हैं खुश हो गए। लेकिन जिनको हरिनाम में रुचि नहीं, ये कहाँ से आफत ले आए, ये कहाँ से आफत ले आए, सोलमाला करने पर इनके देश में रह सकते हैं नहीं तो रह नहीं सकते। अभी जिनको रुचि नहीं वो कैसे, जिसका रुचि वो तो बड़े प्रेम से हरिनाम करते हैं, हृदय से पुकार पुकार करके रो रो करके हरिनाम करनी चाहिए। बुस्तवार सिंह तो हरिनाम क्यों करी करता है, बोले कांते कांते हंसते हंसते नए हैं, कांते कांते हृदय जगे
চপ থেকে জল যাতে প্রবাহিত হয়। হ্যাঁ, এই জন্যে আমাদের বামন গোস্বামী মহারাজ বলছেন, বলে কান্না শিখো, কি শিখবে, রোনা শিখো, কান্না কাটি শিখো, যেপর্যন্ত বাচ্চা কান্না কাটি না করে না, মা দুধ পান করায় না, স্তন পান করায় না, সেই রকম ভাবে যদি হৃদয় থেকে যদি ক্রন্দন না করে গোবিন্দের হৃদয়ও দ্রবীভূত হবে না। এটা বামন গোস্বামী মহারাজ কেতে রোনা শিখো, জব তক বচ্চা রোতা নেই না তব তক মাইয়া উসকো দুধ নেই পিলাতি হ্যায়, বচ্চা রোয়েগা তব দুধ পিলায়েগা। ইসলিয়ে বামন গোস্বামী মহারাজ কেতে থে হরি নাম করতে সময় হৃদয় সে পুকার পুকার করকে হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ কৃষ্ণ কি আর বলে না, কৃষ্ণ কৃষ্ণ হরে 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 রাম হরে রাম রাম রাম, আর একবার জোর করে বলুন তো মায়া, জিসকে হৃদয় মে প্রেম থা ভাবনা থি ভক্তি ও তো বড়ে আনন্দ পূর্বক হরিনাম করতে, জিনকো রুচি নেই ও কেসে হরিনাম করতে, হরে কৃষ্ণ জেসে মরতে যা রা, জেসে মুসে বোলি নেই নিকলতা, হরে কৃষ্ণ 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 হরে, জেসে মরতে যা রে মুসে নেই দে, আর এক এক করে মালা করতা। কিসনে পুছা ভাইয়া তু ক্যা কর রে হো, বলে গোপাল সিং কা বেগার ঘাটা, মতলব গোপাল সিং নে বতায়া সোলমালা করোগে তবি তো রহোগে, আগর সোলমালা নেই করোগে তো মেরে দেশ মে টিক নেই সকতে, বেগার ঘাটা মতলব হোতা হ্যায় কাম করা কে জো পয়সা নেই দেতা, কাম করা কে জো পয়সা নেই দেতা, মতলব ই জো হরি নাম হ্যায় কিস লিয়ে কর রে হ্যায়, বলে ইসমে তো কোই ফল হ্যায় নেই, কোই তো ফল হ্যায় নেই, ই তো আপনা টাইম পাস করনা, ইসলিয়ে আগর হরিনাম নেই করকে দেশ সে নিকাল দেগা ইয়ে, ইসলিয়ে হরিনাম কর রে, ইসলিয়ে বিনা পয়সা কে ইয়ে হামে কাম করবা রে, ইসলিয়ে প্রভুপাদ কি কথা শুনাতে, ইসলিয়ে প্রভুপাদ কহতে থে হরিনাম হৃদয় সে করনি চাহিয়ে, এসে নেই সোলো মালা প্রভুজি নে বতায়া, সোলো গুরুজি নে বলে সোলো মালা করনে কে লিয়ে হরে কৃষ্ণ হরে রাম হরে কৃষ্ণ হরে রাম, এসে মালা নেই। হ্যাঁ, দেখা হয় কই কই ব্যক্তি মালা কো জলদি জলদি পুরি করতে গেলে হরে কৃষ্ণ হরে রাম হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ হরে রাম, হরি নাম এসে নেই, বুঝতে পারছেন তো, হরি নাম করার সময় হৃদয় থেকে হৃদয় থেকে হৃদয় থেকে তার নাম কা নিতে হবে। হ্যাঁ, সম্পূর্ণ অক্ষর জেসে পুরা অক্ষর উচ্চারণ হয়, যেরকম হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম হরে রাম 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 হরে হরে, ইসমে অক্ষর পূর্ণ রূপ মে উচ্চারণ হোনি চাহিয়ে, হ্যাঁ পূর্ণ রূপ মে অক্ষর উচ্চারণ পূর্ণ রূপে যাতে হয়, বুঝতে পারছেন তো, এই জন্যে এখানে বলে যদি হৃদয় থেকে সত্যি সত্যি কেউ যদি হৃদয় সে আগে সচমুচ সে রো রো করকে কই হরিনাম করে না, হৃদয় মে জরুর অনুভূতি হবে, জরুর সব বিজনেস সে কই ফেল হো সকতা হ্যায়, লেকিন ভক্তি রূপী বিজনেস অভি তো কই ফেল নেই হুয়ে, ভক্তি রূপী বিজনেস মে অভি তো কই ফেল হুয়ে হ্যায়, বতাও রূপ গোস্বামী ফেল হুয়ে, রঘুনাথ দাস গোস্বামী ফেল হুয়ে, প্রভুপাদ ফেল হুয়ে, জীব গোস্বামী ফেল হুয়ে, কই ফেল হুয়ে, মীরাবাই তুলসীদাস হ্যাঁ আর ধ্রুব কই ফেল ফেল, সব সকসেসফুল হুয়ে, এ সব সব সকসেসফুল হুয়ে, ইসমে কই অভি তক ফেল নেই হুয়ে, ভালে দুনিয়া কে বিজনেস সে ফেল হো সকতে হো, লেকিন ভক্তি রূপী বিজনেস সে অভি তো কই ফেল নেই হুয়ে, ইসলিয়ে হরিনাম হৃদয় সে করনি চাহিয়ে, হৃদয় সে হরিনাম করনি চাহিয়ে, রো রো করকে হরিনাম করোগে না তবে হৃদয় মে অনুভূতি হোগা, আগর ও অনুভূতি আগর হৃদয় মে হো না, ইসলিয়ে বলে ভক্তি পরেশানুভব বিরক্তি অন্যত্র, উদাহরণ দেতে হ্যায় জৈসে ভক্তি করনে পর এক সাথ মে তিন কাম হোতা হ্যায়, ভক্তি করনে সে তিন কাম হোতা হ্যায়, জৈসে খানা খানে পর তিন কাম হোগা, তুষ্টি পুষ্টি খুদা নিবৃত্তি, জৈসে ভুখ লগ রা হ্যায় হ্যাঁ
भूख लग रहा है, अगर एक ग्रास खाएंगे ना, वो एक ग्रास जैसे तुमको पुष्टि पुष्टि लगे, एक ग्रास जैसे पेट भरेगा। अगर दो ग्रास खाएंगे तो बोले दो ग्रास जैसे पेट भरेगा भरेगा, अगर तीसरा ग्रास खाएंगे भरेगा, अगर बोले और एक रोटी तो बोले नहीं नहीं, बोले नहीं और एक चलेगा, ले ले ठीक है दे दे, बोले और एक रोटी तो बोले नहीं नहीं पेट भरेगा और नहीं तो, पता चल जाता है ना। इसलिए पहले तुष्टि उसके बाद में पुष्टि, पुष्टि मतलब जितना परिमाण से पेट भरेगा उतना परिमाण से शरीर में ताकत आएगा, शरीर में ताकत आएगा और उसका परिमाण से शरीर में है खुदा निवृत्ति होगा, उतना परिमाण से खुदा निवृत्ति होगा। कहते भक्ति करने पर एक साथ में तीन काम होता है, हैं बोले भक्ति पहले भक्ति उसके बाद में परेशान अनुभव भगवत अनुभूति। लेकिन कब ये भगवत अनुभूति होगा, इसलिए कुछ कुछ लोग ऐसे हैं कुछ दिन तक तो हरिनाम करते हैं लेकिन कुछ दिन बाद में फिर हरिनाम छोड़ देते हैं, हरिनाम को छोड़ देते हैं। बुजुर्ग से तो कुछ कुछ लोगों तो गुरुदेव के आस्ते में हरिनाम जानिए लिए आर दो दिन पर माला डाल दिखा से जाना ना थे, अरे इंदुर और मत भाषा कर दिए थे, हैं माला में इंदुर भाषा कर दिए थे आर कुछ दिन कहो कि तो हरिनाम करे हमारे कुछ दिन पर माला टाव रखे दिए, हाँ ना माला टाव रखे दिए ये मिलते काफी आते हमारे, वो कहाँ गए मुरारी गुप्ता, हाँ ठीक है वही से होता रहता। इसलिए बोले तुष्टि पुष्टि खुदा ने वृत्ति, इसलिए भक्ति फिर परेशान अनुभव, भक्ति अगर सही सही करेंगे फिर भगवत अनुभूति होगी जरूर होगी अगर है, फिर उसको जो तीसरा जो गुण है विरक्ति अन्यतः, फिर तो विषय का प्रति विरक्ति आएगा, ये दुनिया के प्रति विरक्ति आएगी। अगला हम भजन कर रहे हैं भक्ति कर रहे हैं लेकिन संसार का प्रति आसक्ति बढ़ती हुई जा रहा है, संसार का प्रति आसक्ति बढ़ती हुई जा रहा है, फिर अभी प्रश्न है फिर इसमें दोष किसका है, हरिनाम का दोष ना गुरुदेव का दोष ना भजन का दोष है, इसका मतलब है हम भजन सही सही नहीं कर रहे हैं, भक्ति हम सही सही नहीं कर रहे हैं। बुझते बात छो मायरा अपना हिंदी एक टू बुझते बात छो कि एक टू कि बुझते बात ना किस कुछ बुझते बात छो अपने ना बुझते बारे में ना तो क्यों बुझते बारे ना हरे कृष्णा। ऐसे इसलिए यहाँ पर श्री रघुनाथ दास गोस्वामी हैं, श्री रघुनाथ दास गोस्वामी जब इनके महाप्रभु का प्रति आसक्ति प्रेम बढ़ी तो उन्होंने क्या किया, सबको जो छोड़ करके अब श्रीमन महाप्रभु के पास में चले जाते। लेकिन ये राजा घर का बच्चा है, इतने बड़े धनी घर के बच्चा, उसको पिता माता क्या करते हैं, भेज करके अपना सेवक को भेज करके उनको ये बारंबार अपना घर में इनको बारंबार ले आते। ऐसे करते करते एक दिन इन्होंने श्री नित्यानंद प्रभु से मिलने के लिए गए, कहाँ पर मिलने के लिए गए, पानी हाटी में श्री नित्यानंद प्रभु को साथ में मिलने के लिए गए। तब महाप्रभु ने बोले चोर, बोले तू चोर हो हैं, बोले चोर क्यों, बोले बोले ये जो राधा कृष्ण है वो मेरी संपत्ति है। महाप्रभु किसके संपत्ति है, महाप्रभु कहते नित्यानंद प्रभु का संपत्ति। इसलिए नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं ना, निताई पद कमल कोटि चंद्र सुशीतल जे छाया जगत जुड़ाया हे ना निताई बिने भाई राधा कृष्ण पाइते नाई दृढ़ करी धारणी ताई पाई। बोलते ना निताई करुणा हवे ब्रज राधा कृष्ण पावे दृढ़ करी धारणी ताई पाई। नित्यानंद प्रभु कृपा बोले तबे गौरव चंद्र के टोई पे चला हैं, बिना नित्यानंद प्रभु कृपा छड़ा केव राधा गोविंद के केव पेते बारे ना, नित्यानंद प्रभु कृपा है न निताई बिने भाई राधा कृष्ण पाई ते नाई दृढ़ करी धर निताई पाई। अतएव
ನಿತ್ಯಾನಂದ ಪ್ರಭುರ ಕೃಪಾ ಒಲ್ಲೇ ತವೇ ಮಹಾಪ್ರಭು ಮತ್ತವೆ ಶ್ರೀ ರಾಧಾ ಗೋವಿಂದರ ಚರಣ ಕ್ಯಾಮರ ಪೆತ್ತೆ ಬಾರ್ಬ ತಾರ ಕೃಪಾ ನಾ ಒಲ್ಲೇ ಕೆವು ಪೆತ್ತೆ ಬಾರ್ಬೆ ನಾ ಬುಸ್ತು ಬರ್ತೇನೆ ತೋ ಏಜನೆ ಮಹಾಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಬೋಲೆ ತು ಚೋರ್ ತುಮಿ ಬೋಲೆ ಚೋರ್ ಚೋರ್ ಕಾಕೆ ಬೋಲೆ ಬಿನ್ನಾ ಬೋಲೆ ಜೊತೆ ಕೆವು ಜಿತೆ ಜಾಯ ತಿನಿ ಬೋಲೆ ನೆ ಚೋರ್ ಅತೆ ರಾಧಾ ಗೋವಿಂದ ಹೊಲೆ ಕಾರ್ ನಿತ್ಯಾನಂದ ಪ್ರಭು ಮಹಾಪ್ರಭು ಹೊಲೆ ನಿತ್ಯಾನಂದ ಪ್ರಭು ಅದು ತುಮಿ ಆಮಾಕೆ ನಾ ಬೋಲೆ ಹಾಂ ತುಮಿ ಆಮಾಕೆ ನಾ ಬೋಲೆ ತುಮಿ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಮಹಾಪ್ರಭು ಕಾಸಿ ಚೆತೆ ಜಾಯಚ ಬಿನ್ನಾ ಬೋಲೆ ತುಮ್ ಮಹಾಪ್ರಭುಗೆ ಚರಣ ಮೇ ಜಾನಾ ಚಾಹತೆ ಹೋ ಇಸ್ಲಿ ಬೋಲೆ ತುಮ ಚೋರ್ ಹೋ ಪರ್ ಜೊ ಚೋರಿ ಕರತೆ ಉಸ್ಕೋ ದಂಡ ದೇನಿ ಚಾಹಿಯೇ ಅಗರ ಕೋಯಿ ಚೋರಿ ಕರತೆ ಕ್ಯಾ ಕರನಿ ಚಾಹಿಯೇ ಉಸ್ಕೋ ದಂಡ ದೇನಿ ಚಾಹಿಯೇ ಬೋಲೆ ತುಮ ಕಾಜ ದಂಡ ದೂಂಗಾ ಬೋಲೆ ಕ್ಯಾ ದಂಡ ಭಕ್ತಿ ಜಗತ್ ಮೇ ದಂಡ ಬಿನಾ ಬಡಿಯಾ ಹಾಂ ಭಕ್ತಿ ಜಗತ್ ಭಕ್ತಿ ಮೇ ಹರ್ ಚೀಜ್ ಬಡಿಯಾ ಭಕ್ತಿ ಜಗತ್ ಮೇ ದಂಡ ಭೀ ಬಡಿಯಾ ಚೀಜ್ ಹೈ ಬೋಲೆ ಕ್ಯಾ ದಂಡ ಹೈ ಕ್ಯಾ ದಂಡ ಹೈ ಭಂಡಾರಾ ದೇನಾ ಪಡೆಗಾ ತುಮಕೋ ಭಂಡಾರಾ ದೇನಾ ಪಡೆಗಾ ಹಾಂ ಬಡಿಯಾ ಬಡಿಯಾ ಪ್ರಸಾದ ಹಾಂ ಇಸ್ಲಿ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಜಿತ್ನೆ ವೈಷ್ಣವ ಹೈ ವೈಷ್ಣವೋ ಕೋ ಚಿಡಾ ದಹಿ ಖಿಲಾನಾ ಖಿಲಾನಾ ಪಡೆಗಾ ಹಾಂ ಇಸ್ಲಿ ಯೇ ಬಂಗಾಲ ಮೇ ಔರ್ ಉಡಿಶಾ ಮೇ ಔರ್ ಬಿಹಾರ ಮೇ ಹಾಂ ಉಧರ್ ಅಗರ್ ಬಿಹಾರಿ ಲೋಕೋ ಕೋ ಪೂಛೋ ಯಹಾಂ ಕಾ ಸಬ್ಸೆ ಬಡಿಯಾ ಖಾನಾ ಕೋನ್ ಬೋಲೆ ಚಿಡವಾ ದಹಿ ಔರ್ ಜೋ ಸುದಾಮಾ ಠಾಕುರ್ ಕೋ ಪಾಸ್ ಮೇ ಚಿಡವಾ ಹೀ ಲೇಕರ್ ಕೇ ಠಾಕುರ್ ಚಿಡಾ ಖಾಯೆ ಹಾಂ ಇಸ್ಲಿ ಔರ್ ಇಧರ್ ತೋ ಚಿಡಾ ದಹಿ ಕೋಯಿ ಖಾತೆ ನೀ ಜಾನತೆ ನೀ ठीक है ना लेकिन उसमें चिड़ा चिड़े में कद तो दो तरह का बनता है कद एक तो दूध से गर्म दूध में छोड़ करके और उसमें केला और संदेश दे करके और चीनी है क्या लगता है बढ़िया और उसमें दूसरा है दही में चिड़वा डाल करके और उसमें संदेश चीनी डाल करके हैं और आम दे दो केला दे दो वाह चकाचक इसलिए कहते ये दो तरह का बनता है इसलिए बोले तुमको दंड दंड देंगे बोले क्या दंड बोले भक्तों को चिड़ा दही महोत्सव खिलाना पड़ेगा वो तो बहुत बड़े घर के थे बहुत बड़े घर के तब मैंने क्या किया पूरा नाव में भर करके चिड़ा दही केले संदेश नाव में भर भर करके लाए और वहां पर बड़े सुंदर मिट्टी का पात्र में दही और दूध में हैं दे करके बड़े सुंदर उन्होंने संदेश केला डाल करके बड़े सुंदर लगाए और महाप्रभु कहाँ थे महाप्रभु थे जगन्नाथपुरी में वहाँ पर महाप्रभु के लिए पीढ़ा और महाप्रभु के लिए भी वहाँ पर प्रसाद रखे और महाप्रभु को जब हृदय से नित्यानंद प्रभु जब आह्वान किया जगन्नाथपुरी से श्रीमन महाप्रभु भी वहाँ पर आए नित्यानंद प्रभु और उनका परिकर है सबको उन्होंने ये दही चिड़ा उन्होंने महोत्सव कराया जब महोत्सव कराया कितना वैष्णव हृदय सदा गोविंद विश्राम गोविंद कहने मम वैष्णव पराण वैष्णव का हृदय में ही गोविंद का विश्राम है अगर वैष्णव अगर प्रसन्न हो गए समझो ठाकुर अपने आप ठाकुर जी प्रसन्न हो जाते हैं इसलिए महाप्रभु बोले बोले वैष्णव सेवन नाम संकीर्तन दुई कर शीघ्र पावे श्री कृष्ण चरण अगर भगवान को जल्दी जल्दी पाना चाहते हो दुईट काज करते हो बुझते बात चल तो यदि केव से गोविंद के पते जाए महाप्रभु बोल से तुट काज करो बोले की करता है बोले वैष्णव दर सेवा करो कन्ना वैष्णव दर हृदय ते के आछे गोविंद वैष्णव दर हृदय ते आछे जखन तुम्ही वैष्णव दर के तुम्ही खावावे तहन की हबे बस वैष्णव संतुष्ट हेले गोविंद संतुष्ट होइया छे ठाकुर संतुष्ट होइया छे एजने वैष्णव सेवन आर द्वितीय टकी बोले हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे महाप्रभु बोल छे दुई कर शीघ्र पावे श्री कृष्ण चरण यदि दुईटी काज करा है ना बस गोविंद तिनी तड़ातड़ी तिनी संतुष्ट हो जाए हैं तड़ातड़ी संतुष्ट हो जाए जब महाप्रभु जी का अर्पण किए सारे भक्तों को उन्होंने हैं सारे भक्तों को उन्होंने उत्सव खिलाया सब भक्त संतुष्ट हो गए नित्यानंद प्रभु उनकी सर के ऊपर में अपना श्री चरण पर रखे नित्यानंद प्रभु का चरण पा करके इनका जीवन धन्य हो गया नित्यानंद प्रभु मतलब अभिन्न गुरु पद्म श्री मूल गुरु पद्म के जो मूल श्री कौन है श्री
नित्यानंद प्रभु, जब उनकी कृपा हो गई वास, ठाकुर तो अपनी आप कृपा हो गई, ठाकुर अपनी आप प्रसन्न हो गए है, तो उसको बाद में है, जब से श्री नित्यानंद प्रभु श्री रघुनाथ दास गोस्वामी वहां से आए ना, उसको बाद में फिर उन्होंने घर में प्रवेश नहीं किया, फिर उन्होंने वहां पर एक दुर्गा मंडप था, ये दुर्गा मंडप में शयन करते थे, लेकिन उनको पीछे प्रहरी था, पता नहीं कभी भाग करके फिर घर छोड़ करके साधु नहीं बन जाए है, फिर ये साधु नहीं बन जाए, इसलिए उनको पहरादारी दिया करते थे, उनको पहरादारी दिया करते थे। एक दिन क्या हुआ, उनकी जो पुजारी रोज रोज जो दुर्गा पूजा करने के लिए पुजारी एक दिन नहीं आया, नहीं आया तो रघुनाथ दास गोस्वामी ने बोले पुजारी को बुला दो, पुजारी अभी तक नहीं आया, बोले जाओ, सबके सब सो रहे थे, बोले पुजारी को बुला करके ले आओ, बोले जाओ लेकर आ जाओ, बस पुजारी को बुलाने के लिए गए तो वहीं से ही उन्होंने श्री जगन्नाथपुरी महाप्रभु के पास में आए, बोले एक महीना का रास्ता है, चलते चलते अगर जाओ ना तो एक महीना का रास्ता, लेकिन उसको उन्होंने 12 दिनों में उनको तय किया, चले उन्होंने रास्ता छोड़ करके जंगल का रास्ता में गए, जो सही रास्ता छोड़ दिया, बोले क्यों, फिर आकर के मेरे कोई पकड़ करके नहीं ले जाए, और उन्होंने कहीं भोजन नहीं किया, जहाँ तहाँ मिल गया पानी पीना, हाँ कोई अच्छा पानी भी नहीं, जैसे तैसे फल मूल पानी पी करके उन्होंने श्रीमन महाप्रभु के पास में उन्होंने पहुँचे। जब महाप्रभु के पास में पहुँचे, देखो महाप्रभु इतने प्रसन्न, महाप्रभु इतने प्रसन्न हो गए, महाप्रभु बोले तुमने हैं, तुमने कहते नरक से, महाप्रभु कहते तुमको नरक से भगवान निकाल करके ले आए, तुमको नरक से निकाल करके ले आए, इसलिए तुम्हारे ऊपर भगवान की विशेष कृपा है, हैं, इसलिए महाप्रभु बड़े संतुष्ट हुए, क्योंकि जो संसार है ना, हैं, संसार है उसको से निकलना बड़ा कठिन है, बड़ा कठिन संसार से निकलना, संसार एक तरह का क्या है, संसार दावा नलली न लोको, संसार एक तरह का आग जल रही है, लेकिन कभी कभी क्या होता है, हम संसार को छोड़ करके आ गए, फिर छलांग लगाना चाहते हैं, फिर वो नरक में छलांग लगाना चाहते हैं, सारा जीवन जलते जलते संसार में देखना, सबको डंडा पड़ता है, सबका सेवा करो और सबको डंडा पड़ता है, बीवी की सेवा करो, बच्चों को सेवा करो, पिता माता की सेवा करो, कोई खुश हुए अभी तक, अभी किसको खुश कर पाए, नहीं, सबाई सेवा कर रहे हो, लेकिन उल्टा सब का डंडा, घर में जाते ही दिन भर काम करते करते जाओ, पत्नी के तो पर डंडा सबसे पहले पड़े, बोला अभी तक तो क्या कर रहे थे, घर में सब्जी नहीं, खाना नहीं, इतना लेट करके आ रहे हो, बच्चों को पढ़ाना नहीं पड़ेगा, बच्चों को यह नहीं, ट्यूशन पैसा भरना पड़ेगा, सबको देखना, सबको सेवा करता है जब मैंने व्यक्ति, लेकिन सबका गाली सुनना पड़ता है, सबका गाली सुनना पड़ता है, इस तरह बुझते बार चिंतो सवाई सेवा करते हुए और सवाई गालियों सुनो, लेकिन जब रघुनाथ दास गोस्वामी जब उन्होंने सब छोड़ करके आए, जब उन्होंने सब कुछ छेड़े छुड़े चले रहे, महाप्रभु बोलते तुम्हारे नरक थे के भगवान तुम्हारे है नरक थे के ठाकुर तुम्हारे उद्धार कर लो, तुम्हारे नरक थे के उद्धार कर लो तुम्हारे ठाकुर, ऐजने ठाकुर तुम्हारे ऊपर विशेष कृपा ठाकुर राशि, बुझते बार चिंतो ऐजने कोटि जन्म रे थाकिले भाग्य विषय छाड़ी है वैराग्य, समझ रहे हो, बोले करोड़ों जन्म का अगर कोई पुण्य न हो तभी कोई ये संसार छोड़ करके वैराग्य में आ सकते, एक जन्म नहीं बोले करोड़ों जन्म का अगर कोई पुण्य हो तभी कोई संसार छोड़ करके भगवत भक्ति में आ सकते, नहीं तो भगवत भक्ति में आना बहुत कठिन है, बड़े भाग, इसलिए इसको बाद में क्या हुआ है पहले हम इसको कल सुनेंगे, एर पर की होलो रघुनाथ दास गोस्वामी तीन कि भावे राधा कुंडे से राधा रानी कि भावे भजन साधन करते हैं, ताकि मानसिक भावे कि भावे तीन ताकि खावाते कि भावे से राधा रानी नाम निये तीन क्रंदन करते हैं, कखनो कखनो राधा रानी ऐसे ना उनार माथार ऊपर कापड़ धरे तीन जखन रौद्र मध्य भजन करते राधा रानी निजे हाँ जो चुनरी चुनरी की बोलिए चादर दी वही रघुनाथ दास गोस्वामी माथार ऊपर रेखे छाया करे राधा रानी दाढ़ी थाके हैं, ऐजने
কাল হাম লোক বাত শুনেগে। হ্যাঁ দেখুন কালকে আমাদের যে মথুরার যে পরিক্রমা আছে ওটা হল দুর্বাসা মঠের পরিক্রমা। কালকে আমরা দুর্বাসা যাব। এই যখন দুর্বাসা যাবে না মাঝখানে একটা বাড়িতে ওখানে উৎসব হয় খুব সুন্দর সুন্দর, পুষ্পান্ন ছানা ডালনা হ্যাঁ রসগোল্লা দহি মিষ্টি রাস্তায় বুঝতে পারছো, ওখানে খুব ভালো ভালো প্রসাদ আছে। করে তারপরে আমরা দুর্বাসা মন্দির যাব, আমাদের গুরুদেব ওই দুর্বাসা মন্দিরটি আমাদের গুরুদেব সেখানে বানিয়েছেন খুব সুন্দর মন্দির। ওখানে দুর্বাসা হ্যাঁ তিনি হলেন সবাই গুরু, কৃষ্ণের গুরু গোপীদের গুরু তিনি, বুঝতে পারছেন তো। এখানে দুর্বাসাকে এখানে গোপীরা সুন্দর সুন্দর মালপোয়া হ্যাঁ সুন্দর সুন্দর রসগোল্লা দহি মিষ্টি সব বানিয়ে নিয়ে যাচ্ছে কৃষ্ণকে গোপীরা খাওয়াবে। এখন প্রশ্ন করছে কৃষ্ণকে বলে কৃষ্ণা দুর্বাসায় খাওয়াবে, বলছে কৃষ্ণা ওখানে কালকে সব প্রসাদ পাবে, বলছে কৃষ্ণা আমার এই যমুনাটা কি করে পার করবো, বলে যমুনাকে পার করতে গেলে না ওই যদি তুমি যমুনা নদীকে বলো কৃষ্ণ যদি ব্রহ্মচারী হয় তাহলে আমাদের রাস্তা দিয়ে দেবে। যখন সত্য সত্যি বলছে না যদি কৃষ্ণ ব্রহ্মচারী হয়ে তা আমাদের রাস্তা দিয়ে দাও, নদী দুদিকে হয়ে গেছে ওরা হেঁটে হেঁটে চলে গেছে। এখানে দুর্বাসাকে সব খাওয়াইছে ভালো করে, ও দুর্বাসা পেট ভরে খেয়েছে, বলছে আমি আমরা এখন ফিরবো কী করে, বলে তোমরা বলবে যমুনাকে যদি দুর্বাসা কিছু না খেয়ে থাকে না যমুনা নদী তুমি পার করে দাও। বলি গুরু যেরকম শিষ্য সেই রকম, হ্যাঁ কৃষ্ণ আমাদের ছাড়া তার কোনো কাজই হয় না, আর বলি ব্রহ্মচারী আর আমাদের সামনে সব কিছু খেয়ে নিল বলেছে আমি কিছু খাইনি, হ্যাঁ এটা খুব বিচিত্র লীলা। এই জন্যে আমাদের গুরুদেবের মঠ ওখানে আছে, এই জন্যে কালকে আমরা ওখানে যাবো, অনেক দুর্বাসার অনেক লীলা আছে খুব সুন্দর সুন্দর লীলা আছে, বুঝতে পারছেন তো। এই জন্যে কালকে আমরা আরতির পর আরতি যখন শেষ হয়ে যাবে না সকালে মঙ্গলা আরতি ওর পর আমরা কালকে যাব, বুঝতে পারছেন। কালকে আমার মঙ্গলা আরতির পর আমরা দুর্বাসা মন্দির যাব, ওখানে দর্শন করব প্রসাদ খেয়ে তারপরে আমরা ফিরে আসবো, ঠিক আছে। বাচ্চা গল্প দুর্ভেশ কৃপা সিন্ধু পাবনে বৈষ্ণব।